Hello everyone, this is Ashishan. In this video, we will do two different types of tags, like how to use those tags, and then we will see their effects in the website. So in this video, we will do two types of tags, that is, first one is unordered list and second one is ordered list. So first, let's talk about the unordered list. Unordered list basically kya hoti hai? These are basically those lists which is a collection of related items that have no special order or sequence. Like suppose, agar aap kahin shopping mein ja rahe ho, so you just note down or list like what you want to buy today. So, to aap agar to either you write all your number of numerous things in either in unordered list or in order list. So, yahan par hum pehle baat kar rahe hain unordered list, theek hai? So, jaise ki aapko pata hai, dekhiye hum first step kya tha aapka? First one is to use that is HTML tag to start website designing. HTML के बाद हम करते हैं that is head किस लिए करते हैं to give a title to our website. So title देते हैं जैसे देखिए title like unordered list because हम पहले वही कर रहे हैं unordered list and first we close title tag name and then head and then we will start with the body. Now अब हम आपको पता है हम जो भी लिखते हैं like body of the website वो हम सबको जो है एक web page वहाँ पर show होता है. तो हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं unordered list. Unordered list के लिए हमें क्या पड़ेगा एक tag open करना पड़ेगा tag name देना पड़ेगा that is UL. UL stands for unordered list. So iska tag open karenge and then we will provide some list. Like or you can say like sorry, let's give a heading. Like list of shopping. लिस्ट ऑफ शॉपिंग करने के बाद हम एक लिस्ट बनाते हैं. कौन सा लिस्ट? अनऑर्डर लिस्ट दैट इज़ यूएल एंड फिर लिस्ट देना स्टार्ट करेंगे. इसके लिए आपको एल आई दैट इज स्टैंड फॉर लिस्ट एक टैग ओपन करेंगे एंड देन राइट द नेम ऑफ द लिस्ट लाइक सपोज चॉकलेट्स एंड देन फर्स्ट लिस्ट क्लोज कर दें. फर्दर इफ यू वॉन्ट टू एड सम मोर नेम्स ऑफ शॉपिंग लिस्ट ठीक यहाँ पे करेंगे एल आई आगे कुछ भेजते हैं लाइक सपोज फुटवियर्स एंड देन क्लोज दिस लिस्ट अगेन इफ यू वांट टू ऐड सम मोर लाइक सेल फोन ठीक है और यू कैन से लैपटॉप okay and then after you finish the list then you need to close the unordered list that you have opened earlier that is UL. This is the way of closing the unordered list and then after that first close body and then close HTML. That's it. So now press Ctrl plus S give a name like suppose I'm giving OL that stands for unordered list sorry UL dot HTML and don't forget to save as type as all files then save it. Here is my file and I am using the Google Chrome as my default browser. So this is the list. See title
Oh, I think I have not closed this one. Yes, sorry. Control plus S and then refresh this. Yeah. Actually, I was confused why there is a mistake. So now you can see very well. Like first, let's see the title of the, that's it appearing on the upper side, that is unorder list. And then I have given the heading 1, that is list of shopping, and this also appearing here. And then I have given some unorder list like chocolates, footwear, cell phone, laptop. Okay, so this is the way of doing unorder list. So dekhi yahan par, like you can even change, like suppose if I want to headline ko aap dekhe maan le, suppose इनको सेंटर में लिखना चाहते हैं, क्योंकि क्या लिखेंगे, अलाइन इक्वल टू सेंटर. ठीक है, नाउ जस्ट प्रेस कंट्रोल प्लस एस एंड देन रिफ्रेश दिस. देखिए आपकी लिस्ट ऑफ शॉपिंग, देखिए हेडिंग जो आपकी सेंटर में आ गई. ठीक है, इवन आप कुछ और भी चेंज कर सकते हो, लाइक सपोज यू वांट टू चेंज द कलर ऑफ दिस बैकग्राउंड, तो क्या कर सकते हो, लाइक बीजी कलर. बीजी कलर स्टैंड्स फॉर बैकग्राउंड. Like suppose if I give lime color, okay, sorry, it's BGCOLOR. Now press Ctrl plus S and see the effect. Yes. So ऐसे ही आप जो है काफ़ी काफ़ी चेंजेस कर सकते हो, आप टैग यूज करो और आप कोई भी चेंज कर सकते हो. इवन आप अगर ध्यान से देखो अनऑर्डर लिस्ट में आपकी जो लिस्ट है वो देखिए यहाँ पर जो ये जो बुलेट्स आ रही हैं वो देखिए किस में आ रही हैं, ये सर्कल में आ रहे हैं. ठीक है, ये बाय डिफॉल्ट है. इवन यू कैन चेंज द बुलेट्स लाइक इन सर्कल, इन स्क्वायर और इन डिस्क. देखिए कैसे कर सकते हैं, लाइक यहाँ पर लिख सकते हो यू एल टाइप इक्वल टू स्क्वायर. प्रेस कंट्रोल प्लस एस एंड देन रिफ्रेश दिस. आई कैन सी ऑल दिस लिस्ट आर इन स्क्वायर. इवन यू कैन गिव लाइक अगर आप किसी लिस्ट को पर्टिकुलर आप कोई एक अलग से कोई बुलेट्स दे सकते हो तो वो दे सकते हो. लाइक सपोज यहाँ पर देख सको, यहाँ पर आप दे सकते हो, लाइक मान लो मैं चॉकलेट्स को एक स्पेशल टाइप का आप बुलेट्स दे सकते हो, लाइक ए टाइप इक्वल टू स्क्वायर. ठीक है, एंड मान लीजिए मैं फुटवेयर को यहाँ पर लेना चाहूँ एट टाइप इक्वल टू डिस्क. ठीक है, एंड देन सेल फोन को लाइक सपोज मैं देना चाहता हूँ टाइप इक्वल टू सर्कल. नाउ प्रेस कंट्रोल प्लस एस एंड देन रिफ्रेश दिस. यू विल टाइप इक्वल टू आना था. सॉरी, इनवर्टेड कॉमा में आएगा ये. सेम आप यहाँ पे भी कर सकते हो, लाइक यू विल टाइप इक्वल टू सर्कल. प्रेस कंट्रोल प्लस एस. आप देख सकते हो, देखो यहाँ पे आप देखिए फर्स्ट वन को मैंने स्क्वायर यूज कर दी है, वो स्क्वायर में आ रहा है. आई थिंक मैंने सॉरी मैंने स्पेलिंग मिस्टेक कर दी. स्क्वायर, यस नाउ इट्स बीइंग स्क्वायर. तो आप देख सकते हो, देखिए फर्स्ट चॉकलेट आपका देखिए स्क्वायर में आ गया, सेकंड वन इज इन डिस्क एंड देन सेलफोन एंड लैपटॉप्स आर इन सर्कल. ठीक है, तो आप इस तरह से देखिए अनऑर्डर लिस्ट आप जो बना सकते हो. Likewise, देखिए अब हम करते हैं ऑर्डर लिस्ट. ऑर्डर लिस्ट देखिए आपको पता ही है, मीन्स लिस्ट में लिस्ट जो आपकी किस्मत ऑर्डर में होती है. ठीक है, सो अब इसको एक हम इसमें चेंजेस करते हैं. देखिए आप
ordered list, and like suppose if I give here sky blue, ठीक है, and suppose if I want to give text color का मेरे को change करना है, text must be in red, तो यहाँ पे मैं change कर सकता हूँ. यहाँ पर like अब suppose यहाँ पर list of subjects यहाँ दे रहे हैं नाम, list of subjects. अब यहाँ पर देखिए क्या को ओ वालेगा, नॉट ओ एल, ओ एल स्टैंड्स फॉर ऑर्डर लिस्ट, ठीक है. सो फर्स्ट लिस्ट जैसे देखिए, मान लीजिए फर्स्ट सब्जेक्ट का नाम लिखते हैं, दैट इज कॉस्ट अकाउंटिंग, ठीक है. देन सेकंड वन इज कॉर्पोरेट अकाउंटिंग, एंड थर्ड वन इज ई कॉमर्स, ओके. सो तीन ही देते हैं, चलिए. एंड देन क्लोज दिस विद ओ एल, ओके. सो ये हमारी लिस्ट कंप्लीट हो गई है. नाउ जस्ट प्रेस कंट्रोल प्लस एस एंड देन सी द इफेक्ट. देखिए कलर पर देखिए, बीजी कलर स्काई ब्लू हो गया, टेक्स्ट का कलर देखिए रेड में हो गया, ठीक है. एंड ओ एल देखिए, ऑर्डर लिस्ट देखिए, यहाँ पर आपके नंबर्स में आ गए, देखिए 1 2 3, ठीक है. अच्छा ये 1 2 3 क्यों है, क्योंकि बाय डिफॉल्ट यहाँ था, दैट मीन्स जब तक आप ओ एल टाइप नहीं डालोगे, जैसे देखिए यहाँ पर जैसे सपोज इफ आई चेंज ओ एल टाइप इक्वल टू, सपोज मैं अल्फाबेटिकल ऑर्डर में चाहिए मुझे, तो ओ एल टाइप इक्वल टू ए, नाउ प्रेस कंट्रोल प्लस एस एंड देन सीधी चीनी ए इन ए बी सी आ गया. इवन इन आप जो है इसको जो रोमन नंबर में ले सकते हो, सपोज मैं लेता हूँ फर्स्ट, ना प्रेस कंट्रोल प्लस एस एंड सीधी चीनी फर्स्ट सेकंड थर्ड, ऐसे ऑर्डर में आ जाएगा, ठीक है. सो ये आपका है आपका अन ऑर्डर लिस्ट एंड ऑर्डर लिस्ट. आई होप यू अंडरस्टैंड वेरी वेल. थैंक यू.